आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी टेबलेट के बारे में जो आपको खांसी में, जुकाम में, सर्दी में, अगर आपका सर दर्द हो रहा है या बुखार हो रहा है या एलर्जी है तो सब में ये काम आपको आने वाली है। तो आज हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जरूर करें। तो पहली टेबलेट के बारे में बात करें तो वो है सिनाडिक्स टेबलेट। ये भी एक पैरासीटामोल, क्लोरफेरामाइन और सिट्रीजिन का कॉम्बिनेशन आता है जो आपको सर्दी जुकाम में बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है। दूसरा है चेस्ट एंड कोल्ड टेबलेट। तीसरा है एस्टिड एंड कोल्ड। चौथा है विक्स 500, आप उसके बारे में जानते होंगे। पांचवा है डीकोल्ड टेबलेट। ये पांचों टेबलेट आप अपने घर में रख सकते हो, या नो इसमें से कोई एक रख सकते हैं या पांचों आप टेबलेट रख सकते हो, आपको इमरजेंसी में काम आएगा। तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको आगे भी मिलती रहे। थैंक यू।